नमस्कार दोस्तों यदि किसी व्यक्ति ने कभी चलते समय या अपने घुटने को मोड़ते समय चटकने की आवाज़ सुनी है तो ये भविष्य में होने वाली किसी समस्या का संकेत हो सकता है और इस स्थिति को नी पॉपिंग कहा जाता है। वास्तव में ये समस्या काफ़ी आम है और इससे भयभीत होने की ज़रूरत नहीं है। आमतौर पर जोड़ों में जब हवा भर जाती है तब घुटनों से ऐसी आवाज़ आती है। वैसे हवा सिर्फ घुटने के जोड़ों में ही नहीं बढ़ती है, ये शरीर के किसी भी जोड़ में बढ़ सकती है और डॉक्टर जोड़ों से आवाज़ आने की स्थिति का वर्णन करने के लिए क्रेपिटस शब्द का उपयोग करते हैं। कई बार आवाज़ इतनी धीमी होती है कि इससे कोई खतरा महसूस नहीं होता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि घुटने या किसी अन्य जोड़ से आने वाली आवाज़ को अनदेखा करना चाहिए। यदि किसी की उम्र अधिक है तो ऐसी स्थिति में मामूली आवाज़ भी जोखिम से भरी हो सकती है। तो दोस्तों बात की जाए घुटनों में इस तरह की आवाज़ आने के प्रकारों के बारे में, तो दोस्तों ज़्यादातर डॉक्टर इस स्थिति के लिए क्रेपिटस टर्म का उपयोग करते हैं और ये टर्म आवाज़ की अवधि, उसकी आवृत्ति और उसके जोर पर आधारित होती है और इन्हें कुछ प्रकारों से सूचीबद्ध किया जा सकता है। जैसे कि बात की जाए क्रैकिंग या फिर पॉपिंग की, तो जोड़ों में हवा के बुलबुलों के कारण क्रैकिंग या फिर पॉपिंग की आवाज़ आती है। जिसमें बात की जाए पॉप की, तो दोस्तों ये अचानक से होने वाली तेज़ आवाज़ है जो किसी चोट के कारण आती है। घुटने से आवाज़ आना ACL चोट यानी कि जांघ की हड्डी से पिंडली को जोड़ने वाले टिश्यूज़ में खिंचाव या फटना, या फिर मेनिस्कल टियर यानी कि अचानक और तेज़ घुमाव से घुटने की हड्डी के टिश्यूज़ का फटना, इन दो चीज़ों का संकेत हो सकता है। बता दें कि प्रत्येक घुटनों में जांघ की हड्डी और पिंडली की हड्डी के बीच के घर्षण को रोकने के लिए उपास्थि के दो रबड़ के टुकड़े होते हैं जिन्हें कि हम मेनिस्कस के नाम से जाना जाता है, और जब ये किसी वजह से फट जाते हैं या इन्हें चोट आती है और हवा के बुलबुले बनने लगते हैं जिस कारण घुटने को मोड़ने की कोशिश करने पर तेज़ दर्द होता है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए क्लंकिंग की, तो इसमें एक बार और तेज़ चटकने की आवाज़ होती है और ऐसा तब होता है जब कोई व्यक्ति पैर की मुद्रा को अचानक से बदलता है और इस दौरान खिंचाव आ जाता है। टोटल नी आर्थ्रोप्लास्टी वाले लोगों में क्लंकिंग तब होती है जब घुटने की कैप जांघ की हड्डी के सॉकेट में फिट होती है। टोटल नी आर्थ्रोप्लास्टी एक सर्जिकल प्रक्रिया है जिसमें घुटने की किसी बीमारी के कारण उसकी जगह आर्टिफिशियल घुटने को लगाया जाता है। और उसके बाद दोस्तों बात की जाए क्लिकिंग की, तो इसमें किसी कंप्यूटर के माउस क्लिक करने जैसी आवाज़ होती है और ये घुटने को मोड़ने के दौरान होती है, हालांकि ये एक मेनिस्कस टियर के कारण होता है। और उसके बाद दोस्तों बात की जाए ग्राइंडिंग या फिर ग्रांटिंग की, तो इस टर्म का उपयोग तब होता है जब घुटने के जोड़ से बार बार स्क्रैचिंग की आवाज़ आती है। पैटेलोफेमोरल पेन सिंड्रोम और ऑस्टियोआर्थराइटिस वाले लोगों में इस तरह की आवाज़ आना बहुत आम बात है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि घुटनों में ये जो आवाज़ें आती है इनके कारण क्या है, यानी कि ये क्यों आती है। तो घुटने से आने वाली आवाज़ को कुछ कारणों में विभाजित किया जा सकता है। जैसे कि बात की जाए फिजियोलॉजिकल कारणों की, तो जीवित प्रणाली में कार्यों और तंत्रों के वैज्ञानिक स्टडी को फिजियोलॉजी कहा जाता है और फिलहाल घुटने से फिजियोलॉजिकल साउंड आना कोई चिंता की बात नहीं है। आमतौर पर ऐसा तब होता है जब जोड़ों की संरचनाएं आपस में रगड़ती है। वास्तव में कोई भी फिजियोलॉजिकल नी पॉपिंग का सही कारण नहीं जानता है, लेकिन घुटने से आवाज़ आने के कुछ संभावित शारीरिक कारण हो सकते हैं, जैसे कि घुटने के जोड़ या इसके आसपास के चिकने द्रव में गैस के बुलबुला का फटना, घुटने के जोड़ में हवा के छोटे बुलबुले या खुली जगहों का गठन होना। और इस सिद्धांत के अनुसार जब दो ठोस सतह ऐसे लिक्विड में एक दूसरे के करीब फंस जाती है जिसमें गैस होती है तो वे अलग होने की कोशिश करती है, और जब वे अलग हो जाती है तो ऐसे में हवा के बुलबुले बनने के साथ पॉपिंग की आवाज़ आती है। स्नायु बंधन या फिर जोड़ों की सहायक संरचनाओं का टूटने से घर्षण होता है और जब ये अचानक या असामान्य रूप से होता है तो ऐसे में पॉपिंग की आवाज़ आती है। उसके बाद दोस्तों बात की जाए पैथोलॉजिकल कारणों की, तो पैथोलॉजी में रोग या फिर चोट के कारणों और उनके प्रभावों का अध्ययन किया जाता है। पैथोलॉजिकल नी क्रेपिटस के तहत कुछ कारणों को शामिल किया गया है। जैसे कि बात की जाए पैथोलॉजिकल प्लाइका की, तो बहुत से लोगों को प्लाइका यानी कि उत्तकों के प्रभावित होने की समस्या होने पर अपने घुटनों को मोड़ने पर आवाज़ आती है। उत्तकों की सूजन की वजह से भी घुटने में दर्द और पॉपिंग हो सकती है और घुटने के बार बार मुड़ने से भी उत्तकों में सूजन की समस्या हो सकती है। और उसके बाद बात की जाए ऑस्टियोआर्थराइटिस की, तो उम्र के साथ घुटने के जोड़ खराब और कमज़ोर होने लगते हैं, जो कि घुटनों से आवाज़ आने का सबसे प्रमुख कारणों में से एक है।
और अब हम दोस्तों जानेंगे कि ये जो नी क्रैपिटस होता है यानी कि ये जो घुटने से आवाज़ें आती है इसका इलाज क्या होता है। तो दोस्तों फिजियोलॉजिकल नी पॉपिंग के लिए किसी भी उपचार की आवश्यकता नहीं होती है और पैथोलॉजिकल नी पॉपिंग के लिए आवाज़ के कारणों पर इलाज निर्भर है। ज़्यादातर मामलों में लक्षणों को प्रबंधित करने के लिए जीवन शैली में कुछ बदलाव, जोड़ों की मजबूती के लिए विशेष व्यायाम या फिर गैर सर्जिकल तरीकों को अपनाया जा सकता है। घुटने की चोट के लिए सिकाई करने का सुझाव दिया जाता है। सर्जरी के माध्यम से प्लाइका और अल्सर को ठीक किया जा सकता है और इसके अलावा घुटने की कैप जब आंशिक रूप से अपनी जगह से खिसक जाती है तो ऐसी स्थिति को भी सर्जरी के जरिए ठीक किया जा सकता है। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि घुटने से जो ये आवाज़ें आती है इनको आप कैसे रोकें। तो यदि किसी व्यक्ति को पहले से घुटने के जोड़ में आवाज़ आने की समस्या है और अगर ये अंतर्निहित स्वास्थ्य स्थिति नहीं है तो वो अपने घुटनों की स्वास्थ्य और पैथोलॉजिकल नी क्रैपिटस को रोकने के लिए कुछ कार्य कर सकते हैं। जैसे कि ऐसी एक्सरसाइज को रूटीन में शामिल करें जो पिंडली की मांसपेशियों, थाइबोन से रगड़ने वाले संयोजी उत्तक और कमर में खिंचाव ला सकती है। दोस्तों थाइबोन से रगड़ने वाले संयोजी उत्तक को हम इलिटिबियल बैंड भी कहते हैं। हालांकि विशेषज्ञों का मानना है कि वृद्ध लोगों को स्क्वाट एक्सरसाइज यानी कि मांसपेशियों को मजबूत करने वाली एक्सरसाइज बहुत धीमी नहीं करनी चाहिए, इससे उनके जोड़ों पर अनुचित दबाव पड़ता है। वर्कआउट सेशन के बाद और एक्सरसाइज से पहले हमेशा वार्म अप करें और इससे मांसपेशियों में खिंचाव आने का खतरा नहीं रहता है। चोट से बचने के लिए अच्छे ब्रांड के जूते पहने। अगर कोई व्यक्ति मोटा या अधिक वजन वाला है तो उसे अपना वजन कम करने की ज़रूरत है, इससे जोड़ों पर व्यर्थ का दबाव नहीं पड़ेगा। और यदि किसी को घुटने की समस्या है तो दौड़ने या कूदने से बचने की कोशिश करें या इस बारे में डॉक्टर से परामर्श लें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। थैंक्स फॉर योर टाइम।